सिर्फ 1 सेकंड की गलती और आकाशीय बिजली सीधे इंसान के ऊपर गिर सकती है। अगर आप गांव में रहते हैं या खेती करते हैं तो अगला 40 सेकंड आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत में हर साल लाखों लोग आकाशीय बिजली के चपेट में आ जाते हैं, लेकिन कुछ सावधानियां से इनसे बचा जा सकता है। गरज की आवाज सुनते ही खेतों में काम बंद कर दीजिए और आसपास छत घरों में चले जाइए, या नहीं तो किसी पैक गाड़ी में जाकर के घुस जाइए। कभी भी पेड़ों के नीचे मत बैठिए या खड़े होइए, क्योंकि बिजली हमेशा उन लंबे पेड़ों के ऊपर ही गिरती है। लोहे के औजार, इलेक्ट्रिक पोल और खुले पानी से हमेशा दूर रहिए। अगर कहीं बाहर फंस गए हैं और आसपास कोई सुरक्षित जगह नहीं है तो दोनों हाथ पैर को एक साथ जोड़ करके बैठ जाइए। वैसे परिस्थिति में लेटने से बचें। इस वीडियो को अपने परिवार या फिर उन किसानों को जरूर भेजें, शायद एक आपके शेयर से किसी के जान बच सकती है।